दोस्तों, बच्चों में सर्दी खांसी को दूर करने के कुछ आसान घरेलू उपाय हैं जिसे आज मैं आपको बताऊंगी। पहला, 1 कप सरसों के तेल में अजवाइन और लहसुन की 10 कलियां लेकर उसे पकाएं और थोड़ा ठंडा होने पर बच्चों की मालिश करें। सरसों के तेल, लहसुन और अजवाइन में कीटाणु रोधक गुण होता है। यह आपके बच्चे को सर्दी और जुकाम से राहत देता है। दूसरा, लहसुन की 1 कली को पीसकर उसमें थोड़ा शहद मिलाकर इसे दिन में 2 बार खिलाएं। इससे भी बच्चे को काफी आराम मिलेगा। तीसरा, नींबू के रस, दालचीनी पाउडर और शहद का मिश्रण तैयार करें। यह सर्दी और खांसी के वायरस से लड़ने के लिए बहुत अच्छा होता है। चौथा उपाय, आप जीरे और मिश्री का महीन पाउडर बनाकर रख लें। जब भी आपके बच्चे को खांसी आती है तो उसे यह मिश्रण दें। पांचवा उपाय, आप तुलसी के पत्ते को अजवाइन के साथ पानी में अच्छे से उबाल लें। फिर इसके पानी से बच्चे के सीने पर मालिश करें और इसकी कुछ बूंदें बच्चे को भी पिलाएं। इससे उसे काफी आराम मिलेगा। इसके अलावा आप तुलसी के पत्ते का रस माँ के दूध में मिलाकर पिलाएं। ये नुस्खा बच्चे के लिए काफी असरदार साबित होता है। अगर बच्चे को खांसी है तो माँ अदरक के रस में शहद मिलाकर खाए। इससे बच्चे को काफी आराम मिलेगा। बच्चे को अगर ज्यादा जुकाम हो गया हो तो आप उसके सीने और गले पर हल्दी का लेप भी लगा सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस लेप में शहद मिला लें या फिर आप कुछ लहसुन की कलियों और अजवाइन को तवे पर सेंक लें। फिर इसे साफ कपड़े में बांधकर इसकी पोटली बना लें। अब इस पोटली को बच्चे के सिरहाने रखें। इसकी महक से ही बच्चे के जो बंद नाक हैं वो खुल जाएंगे और उसे काफी राहत मिलेगी। जब बच्चे का नाक बंद हो तो उसे हमेशा तकिए पर ही सुलाएं, जिससे उसे थोड़ा आराम मिलेगा और वो आसानी से सांस ले पाएगा। सर्दी खांसी के समय आप अपने बच्चों को सब्जियों का सूप दें। ये सूप बच्चे की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। बच्चों को सर्दी होने पर टोपी पहनाकर रखें, जिससे उसका कान ढका रहेगा। बच्चे को संक्रमण से बचाने के लिए बच्चों का हाथ साफ करें तथा उसे समय समय पर धोते रहें। इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें।